आज की ये रेसिपी मुझे मेरी बेटी ने बोला मम्मी बना के देखो बहुत अच्छी बनेगी। तो क्या हुआ कि तेल गरम करके और फिर उसमें मैंने जीरा और प्याज ऐड किया। थोड़ा सा प्याज भुन गया था, उसके बाद शिमला मिर्च और टमाटर ऐड कर दिया मैंने, उनको भी थोड़ा सा हमने फ्राई कर लिया। इसी समय थोड़ा सा नमक अभी ऐड कर दिया। उसके बाद चावल बचा हुआ था वो मैंने ऐड करके और अच्छे से मिक्स कर दिया नमक और लाल मिर्च डाल के। लोग कहते हैं बचा हुआ खाना नहीं खाना चाहिए, मेरी बेटी ने कहा मम्मी एक बार मेरे तरीके से बनाओ, जैसे मैं बना रही हूँ अच्छा बनेगा। तो आप भी ट्राई करें, वीडियो में कमेंट करें। थैंक यू।